अब हम जा रहे हैं। आज इस वीडियो में कुछ होने वाला है स्पेशल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिइज़्ज़ति अमीरुल मोमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं उठ के नाश्ता करके तैयार हो चुका हूँ, तो अभी मैं जाता हूँ काम पे पर। आज इस वीडियो में कुछ होने वाला है स्पेशल। वो ये होने वाला है, हम जाना है आज हार्डवेयर की दुकान पे। फाइनली गाइस मैं तैयार हो चुका हूँ, कपड़े वगैरह पहन लिए हैं। तो अभी हम निकालते हैं और मोटरसाइकिल। ये हमारी बाइक है, इसको अंदर खड़ी करते हैं। बाइक पहले थोड़ी देर ऐसे ही स्टार्ट करूँगा, ओके करनी भी चाहिए। फाइनली गाइस मैं आ चुका हूँ हार्डवेयर की दुकान पे। तो अब अंदर जाते हैं, सामान लेना है। अस्सलाम वालेकुम। कुछ नहीं कहना भाई, यहाँ पर भाई यही तो कर ले लिया हमने। फाइनली गाइस कपड़े हमने ले लिए हैं, अब हम जा रहे हैं काम पे। फाइनली गाइस मैं आ चुका हूँ साइड पे, तो अब अंदर जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है। सर्दी तो बहुत ज़्यादा हो रही है ना। तो भाई ये देखो आग जला के बैठे हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी थोड़ी सी हीट ले लूँ। भाई सामान लेके आ गए थे हम, तो अभी हम लगाने वाले हैं जो रह गए थे ना हमारे पल्ले। आपको बताया था हिंदी वगैरह हमारे ना कम हो गए थे, तो हम अब लेके आ गए हैं। तो जो रह गए थे पल्ले उनको लगाने वाले हैं। तो आज हम इन अलमारियों को लगा के इनको तो ये लगा देंगे वार्डरोब्स के पल्ले। आज ये कंप्लीट कर देंगे, जुड़े रहेगा हमारे साथ। गाइस हमने कब्जे लगा दिए हैं, तो अब हम इनको ऊपर लेके आ गए हैं। तो ये हमारे पल्ले पड़े हैं, अब इनको हम कर रहे हैं अलग-अलग साइज़। गाइस अब हम इनका फ्रंट अब हम लगाने वाले हैं। तो आज मैं आपको इनकी सेटिंग के बारे में बताऊंगा, क्योंकि हमारा 3D कब्जा है ना, तो इसकी सेटिंग कैसे होती है तो वो आपको मुकम्मली इंफॉर्मेशन दूंगा इसकी। तो भाई ये है मुकम्मल तरीका। फाइनली गाइस हमारा ये पल्ला हमने इसको लगा दिया है, अब बंद करके चेक करेंगे। तो आप ये देख रहे होंगे ये पूरा बंद नहीं हो रहा, तो अब हम इनकी करने वाले हैं सेटिंग। तो ये थोड़ा सा आगे आएगा, ये ग्रुप देख रहे हैं, अब तो इसको आगे करते हैं। तो गाइस इसमें ना ये 3-4 स्क्रू होते हैं। जो ये वाला स्क्रू होता है इससे करते हैं पल्ला आगे, और ये वाला स्क्रू है इससे करते हैं पल्ला बाहर निकालते हैं। और ये वाला स्क्रू है इससे पल्ला ऊपर नीचे होता है। तो अभी हमने करना है इसको आगे, तो सभी पल्लों के सभी कब्जों के हिसाब से इसको थोड़ा थोड़ा आगे कर लेते हैं। तो थोड़ा टाइट करेंगे तो आगे हो जाएगा। अभी थोड़ा थोड़ा सा आगे कर लिया, तो बंद करके देखते हैं दोनों पल्लों को। तो अभी भी है इसमें फ़र्क, ये थोड़ा सा
ग्रुप। तो भाई हमारा ग्रुप ठीक हो गया। अभी ये ना हमारा डोर से नीचे हो गया, तो कम करने वाले ऊपर। तो जैसे मैंने बताया था, ये वाला जो होता है स्क्रू नीचे, इसको अगर राइट घुमाएंगे तो ये ऊपर की तरफ जाएगा। गाइस मैं आपको ना फिर से बता देता हूँ, इस पेज से आप गौर कीजिएगा। ये मैं जैसे ही एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊंगा तो ये पाएगा, और इसी तरह ही इसको भी एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊंगा, बाहर आ जाएगा। अगर आपने इसको बाहर करना है ना दरवाजे को, तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। अगर इसको अंदर करना है तो क्लॉकवाइज। और इसी तरह ही इस वाले स्क्रू से हमारा ये होता है, अगर लेफ्ट और राइट का फ़र्क हो ना पल्ले का, तो फिर ये फ़र्क। तो भाई ये पर्दे लगा रहे थे, तो अभी हो गया है लंच का टाइम। तो अब हम जा रहे हैं लंच करने, तो लंच जा रहे हैं। हाँ भाई किधर जाना है? किधर जाना है? साथ में ही जाना, साथ ही जाना है। तो भाई जब हम जा रहे हैं लंच करने, तो इधर पास में ही है होटल। तो ये हमारे साथ काम कर रहे हैं। इन्होंने रुमाल ऐसे बंधा हुआ है जैसे ये शाका का छोटा भाई हो। ये मिस्त्री है, कंस्ट्रक्शन का काम करता है। हाँ भाई क्या हाल है? बढ़िया जी, अपने हाथ में फोन कर रहे हो? कॉल करते हैं तो फिर चलते हैं। आप लंच करके वापस आ गए हैं। आप लोग अपना काम वापस करेंगे भाई। तो फाइनली गाइस हमारी दोनों बारियों के फ्रंट वगैरह लग चुके हैं। तो ये आपके सामने है, इनके फ्रंट हमने लगा दिए हैं। और इसके साथ ये इस साइड पर हमारी, इसके भी फ्रंट हमने लगा दिए हैं। तो आज का हमारा इतना ही काम था। तो वो जो फिलर है साइड पे लगाने के लिए, और नेक्स्ट टाइम लगाएंगे। आज का काम ख़त्म हो गया। ये हमारे कैनाल वाली साइड से ना, तो इधर का काम ख़त्म हो गया। जितना मटेरियल था काम हमारा ख़त्म हो गया। अब हम जा रहे हैं घर, आई पे स्कूटरी पे। तो भाई मैं आ गया हूँ घर पे। तो आज लाइट पे नहीं है, तो यहाँ पे मैं व्लॉग करता हूँ एंड। तो अगर आपका व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट आप करते रहना ताकि मुझे पता चले कि मैं वीडियो कैसे बना रहा हूँ, और आपने राय भी अपनी एंड करता हूँ। तो अल्लाह हाफिज़।